दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल क्रेजी ज्ञान पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आप अपने फोन में रिंगटोन लगाने के शौकीन हैं, आप अपने फोन में नए नए रिंगटोन लगाना चाहते हैं, एकदम जो लेटेस्ट रिंगटोन है ना, अगर आप अपने फोन में सबसे पहले लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को जिस वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ, जिस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, इस एप्लीकेशन को यूज करके आप अपने फोन में जितने भी नए रिंगटोन होते हैं, जितने भी लेटेस्ट रिंगटोन होते हैं, उसे आप अपने फोन में सबसे पहले सेट कर सकते हैं, लगा सकते हैं। और यकीन मानिए जो कोई आपके फोन के रिंगटोन को सबसे पहले सुनेगा ना, तो वो आपसे जरूर से पूछेगा कि भाई ये जो रिंगटोन है आपने अपने फोन में कैसे सेट किया, इसके बारे में हमें भी बता दो। तो ऐसे में अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी एप्लीकेशन है, कहां से आप इसे डाउनलोड करेंगे और कैसे आप अपने फोन में सबसे पहले एकदम नए वाले एकदम लेटेस्ट रिंगटोन सेट कर सकते हैं, तो चलिए अब करते हैं स्टार्ट। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आपको वीडियो को लाइक करना है। इस वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को छोटा सा कमेंट भी लिख देना है, ठीक है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है सुपर टोन, इस तरीके से यहाँ पर आपको सुपर लिख देना है और यहाँ पर आपको टोन लिख देना है। अब ये लिखने के बाद आप सभी को सिंपली सेंड कर देना है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ ये कौन सी वेबसाइट है, जिस वेबसाइट को आप अपने फोन में यूज करके आप अपने फोन में सबसे पहले जो नए रिंगटोन है, लेटेस्ट रिंगटोन है, उसे आप अपने फोन में सबसे पहले कैसे सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक वेबसाइट का लिंक मिलेगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप सभी को अपने फोन में ये वाली वेबसाइट को ओपन कर लेना, ठीक है। अब इस वेबसाइट का एक एप्लीकेशन भी है, तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे ना, तो इनकी एप्लीकेशन को भी आप अपने फोन में चाहो तो डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना चाहते तो यहाँ पर इनकी वेबसाइट पे अभी आप सभी को काफी सारे नए रिंगटोन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप सभी के सामने काफी सारे रिंगटोन आ जाते हैं, ठीक है। तो जो भी रिंगटोन यहाँ पर आपको प्ले करके सुनना हो, सिंपली यहाँ से प्ले करके आप सुन सकते हैं। उसके बाद अगर उस रिंगटोन को, अगर आपको वो रिंगटोन पसंद आ जाए, डाउनलोड करके सेट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी के सामने एक दूसरा पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आप इस पेज में नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने डाउनलोड MP3 फॉर एंड्रॉइड करके ऑप्शन आ जाएगा। तो इसके ऊपर क्लिक करके इस रिंगटोन को आप अपने फोन में डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद उस रिंगटोन को आप अपने फोन में आसानी से सेट कर सकते हैं, ठीक है। या फिर अगर आप डाउनलोड नहीं करना चाहते तो उनकी एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए और जोन सी भी रिंगटोन अगर आपको अपने फोन में सेट करनी हो तो एक क्लिक में आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो काफी अच्छी ये वेबसाइट है, यूज करके देखिए, सारे के सारे जो नए रिंगटोन है आप सभी को इस वेबसाइट पे देखने को मिल जाएगा। थैंक